तो हेलो गाइस, आज हमारे पास इंटोर आई है और इंटोर की हालत में दिखाऊं। सबसे पहले इसका भाई डिस्प्लेट की हालत दिखाता हूँ। डिस्प्लेट की हालत दिखाता हूँ, इसका क्या हो रखा है। ये देखो, बिल्कुल प्लेन हो गया, कुछ बचा ही नहीं क्योंकि डिस्प्लेट खत्म हो चुका है। घुमा के इसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ, रेडी करो, इसकी आवाज़ सुनो, कितनी गंदी आवाज़ आ रही है भाई, एकदम कुछ टकर रहा है इसके अंदर। और मैं स्टार्ट करके और एक चीज़ दिखाता हूँ इसके अंदर। इसकी जो चिमटा है इसका टी, उसकी हालत देखो आप। ये देखो, हैंडल अपने आप आगे जा रहा है भाई, सलाम कर रहे हैं झुक के कैमरामैन को।